हेलो दोस्तों, मैं सर्वहरि रोग आयुर्वेदिक यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप लोग के बहुत ही अच्छा सर्दी, खांसी, एस्नोफिलिया या किसी भी प्रकार का आपका गले में खराश होगा या किसी भी प्रकार का आपका जकड़न होगा, जैसे कब्ज से या गैस एसिडिटी से, उसे ठीक करने के लिए बहुत ही आज मैं अच्छा दवा बताने जा रहा हूं दोस्तों, जो बहुत ही सस्ता और बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक औषधि आप घर पे इसको यूज कर सकते हैं। और इसको आप लगातार 2 से 3 महीना अगर लगातार सेवन कर लेते हैं तो आपका सर्दी, खांसी, एस्नोफिलिया या दमा, इस तरीका का कोई भी लक्षण होगा उससे आपको 100% छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों, मैं फर्स्ट में आपको बताने जा रहा हूँ सीतोपलादी चूर्ण। ये दोस्तों सीतोपलादी चूर्ण ये डाबर कंपनी का है दोस्तों। ये सीतोपलादी चूर्ण डाबर कंपनी का है और ये सर्दी, खांसी, एस्नोफिलिया या किसी भी प्रकार का आपका गले में खराश होगा उसे छुटकारा पाने के लिए बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक औषधि है दोस्तों, जो ये आप लगातार 1 चम्मच, आधे चम्मच मध के साथ में इसको मिला करके रोजाना सुबह और शाम अगर आप इसको सेवन करते हैं तो आपको सर्दी, खांसी, एस्नोफिलिया को ठीक कर देगा दोस्तों। इसके साथ में मैं एक और घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूं, जो इसके साथ में आप यूज कर लीजिएगा तो आपको और बेनिफिट मिल जाएंगे। तो दोस्तों, फर्स्ट में मैं बताने जा रहा हूं आदि दोस्तों 100 ग्राम लेना है और दोस्तों 50 ग्राम लेना है गुड़। और तीसरा नंबर में लेना है दोस्तों तुलसी का पत्ती 5 ग्राम, 100 ग्राम आदि अदरक, 50 ग्राम गुड़। दोस्तों, ये सभी लोग आप जानते हैं, ये तीनों सामग्री को आपको कूट मिस करके बारीक कर लेना है और 10 से 20 मिनट तक इसको चाय के जैसा आपको बनाना है दोस्तों। और इसको रोजाना अगर आप सुबह और शाम 1 से 2 महीना अगर लगातार सेवन कर देते हैं तो आपको 2 साल, 3 साल या 4 साल, 5 साल, कितनों पुराना आपका सर्दी, खांसी, एस्नोफिलिया से आप अगर परेशान होंगे तो आपको मैं बता रहा हूँ 100% ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, आप इस दोनों दवा को यूज करें और बेनिफिट उठाएं। दोस्तों, ये सीतोपलादी चूर्ण और मैं जो घरेलू नुस्खा बताया हूँ वो दोनों आप यूज करेंगे, आपको अवश्य ही प्रॉफिट यानी बेनिफिट सर्दी, खांसी, एस्नोफिलिया में मिल जाएगा। दोस्तों, इसमें कुछ मैं आपको परहेज बताऊंगा, जो परहेज कोई भी बीमारी को बढ़ाता है, घटाता भी है। तो दोस्तों, अगर इसमें आप परहेज कर लेते हैं, जैसे कि खट्टा चीज और बादी चीज, बासी भोजन या किसी भी प्रकार का ज़्यादा खट्टा, जिसका एस्नोफिलिया, दमा, खांसी है, उसको ज़्यादा दोस्तों खट्टा चीज़ नहीं खाना है। अगर खट्टा चीज़ अगर आप खाते हैं तो उससे आपको इन्फेक्शन गले में बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, उससे आपको परहेज रखना है सर्दी, खांसी, एस्नोफिलिया वाले को। तो दोस्तों, इस दवा के साथ में बहुत ही अच्छा आपको प्रॉफिट यानी बेनिफिट मिलेंगे। तो दोस्तों, मेरा वीडियो देखने के लिए कृपया करके एक सब्सक्राइब और लाइक करें और बेल आइकन का घंटी बजावें, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा आपके पास फर्स्ट में पहुंचेगा। दोस्तों, मेरा घरेलू नुस्खा और आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में सभी तरह का वीडियो बना करके डालता हूं दोस्तों, आपके पास ये सभी वीडियो जाएंगे, आप देखिए और फायदे उठाइए और बेनिफिट उठाइए। ओके, थैंक्स।